अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हेल्थ केयर की जानिब से मैं हूं मोहम्मद हाशिम। आज हम आपको इंडिकेशन देने जा रहे हैं बीसेप्टर टैबलेट पर। इनके क्या यूजेस हैं, इनके क्या बेनिफिट हैं, इसको कैसे इस्तेमाल करना है और ये कौन सी कंपनी की है, इसके अंदर कौन सा फार्मूला, ये सब तफसील जानने से पहले सबसे पहली मेरी सामीन से गुजारिश है कि प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दें। जो मेरे चैनल पर पहली बार है उनसे गुजारिश है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। बिसेप्टर टैबलेट एक अच्छी और टॉप लेवल क्लास कंपनी, यानी पाकिस्तान की जो टॉप लेवल कंपनी में से एक बेहतरीन कंपनी की टैबलेट, स्वामी कंपनी की टैबलेट है। इसके अंदर जो फार्मूला तैयार किया गया है वो है एब्सर्टीन। एक ज़बरदस्त किस्म का फार्मूला जो मुख्तलिफ किस्म के एलर्जी के हवाले से इस्तेमाल किया जाने वाला एक टॉप लेवल का फार्मूला है। आप मुख्तलिफ किस्म की एलर्जी की मेडिसिन यूज़ करते हैं, लेकिन उनमें से बहुत सी ऐसी मेडिसिन हैं जिनमें गनुदगी होती है। अक्सर एंटी एलर्जिक मेडिसिन में गनुदगी पेश पाई जाती है, क्योंकि आप जैसे वो एंटी एलर्जिक मेडिसिन यूज़ करते हैं तो आप ड्राइविंग नहीं कर सकते, सफ़र नहीं कर सकते, जिसकी वजह से आपको नींद आ सकती है ड्राइविंग के दौरान, या इस किस्म दूसरी किस्म के मसले के लिए आप किसी किस्म टूर पर नहीं जा सकते। जब आप जाएंगे तो आपको नींद की गोली से परहेज़ करना पड़ेगा, यानी कि आपको एंटी एलर्जिक मेडिसिन से भी परहेज़ करना पड़ेगा। इसीलिए हमें बेहतरीन आपके लिए सिलेक्ट की बीसेप्टर टैबलेट एक ज़बरदस्त किस्म की टैबलेट है, जो कि एलर्जी के हवाले से इस्तेमाल की जाने वाली एक बेहतरीन किस्म, एक आला क्वालिटी की टैबलेट है। क्योंकि ये मेडिसिन जो टैबलेट है, ये हर किस्म एलर्जी के लिए आप इसको इस्तेमाल कर सकें, चाहे मौसमी एलर्जी हो, चाहे स्किन एलर्जी हो, स्किन इन्फेक्शन वाली गले की एलर्जी हो, या इसके नज़ले ज़ुकाम वाली या गले की खारिश की एलर्जी हो। अब महीने पुराने से पुरानी खारिश के लिए भी, आप सालों से पुरानी खारिश के लिए भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। एक ज़बरदस्त किस्म की टैबलेट है, क्योंकि इसके अंदर जो फार्मूला तैयार किया गया वो एब्सेटीन एक ऐसा फार्मूला है जो कि मुख्तलिफ किस्म की एलर्जी के हवाले से आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। खासकर ऐसे मरीज जिनको नज़ला मुसलसल रहता है, यानी कि जिसको दायमी नज़ला कहते हैं। अक्सर इन लोगों में नज़ले की शिकायत, जिसे वो मेडिसिन यूज़ करते हैं, एलर्जी की मेडिसिन यूज़ करते हैं, लेकिन उनमें काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्बिंग होती है, नींद आती रहती है सारा दिन, आप दफ्तर में नहीं जा सकते, काम काज पर नहीं जा सकते। जब जैसे आपने टैबलेट यूज़ करेंगे एलर्जी की, तो आपको मुख्तलिफ किस्म की डिस्टर्बिंग होगी, आप दफ्तर वगैरह के इस किस्म के में आप बिल्कुल इस टैबलेट को यूज़ नहीं करते। लेकिन एब्सेटीन एक फार्मूला बिसेप्टर टैबलेट की ज़बरदस्त किस्म की टैबलेट है, आप इसको इस्तेमाल करें, क्योंकि इसके अंदर कोई ऐसी नींद की कोई ऐसी शिकायत बिल्कुल नहीं है। आप इसको हर किस्मी मौसम में इस्तेमाल कर सकते हैं, आप दफ्तर भी ड्राइविंग भी कर सकते हैं। इसका तरीका इस्तेमाल भी मैं आपको साथ साथ बताता चलूँ। अगर ज़्यादा नुयत का मसला है, सुबह शाम बीडी डोज में वरना ओडी डोज में इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह आपको इसका अच्छा और मौसर किस्म का रिजल्ट मिलेगा। अगर आपको दायमी नज़ले की मैं बात कर रहा था, अगर आपको दायमी नज़ला है, मुसलसल नज़ला रहता है, एक टैबलेट रोज़ाना की बुनियाद पर लगातार यूज़ करें, 1 महीने तक लगातार यूज़ करें, इंशाअल्लाह वैसे तो आपको आहिस्ता आहिस्ता नज़ला छोड़ देगा, लेकिन मुकम्मल तौर पर आप इससे निजात हासिल करेंगे नज़ले की, अगर आप इसको 1 माह तक लगातार इस्तेमाल करेंगे। इसके अगर आपको पुरानी से पुरानी खारिश है, मौसमी खारिश है, नज़ले ज़ुकाम के अलावा गले की खारिश है, या स्किन खारिश, स्किन एलर्जी है, पुरानी से पुरानी सालों पुरानी खारिश है, तो एक दफ़ा इस्तेमाल करें। एक दफ़ा यानी कि एक टैबलेट सुबह, एक टैबलेट शाम, 2 टाइम। वो इसका, क्योंकि ये 10 mg मार्केट में मुख्तलिफ 20 mg भी मार्केट में दस्तियाब है। ये एक सामी कंपनी, पाकिस्तान की टॉप लेवल कंपनी में से एक बेहतरीन कंपनी की टैबलेट है। एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको पुरानी खारिश है, 1 हफ्ते के अंदर आपको इसका बेहतरीन किस्म का 8 दिन इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह बेहतरीन एक आला क्वालिटी का आपको रिजल्ट मिलेगा। चाहे मौसमी एलर्जी हो, स्किन एलर्जी हो, नज़ले ज़ुकाम वाली एलर्जी हो, या गले की खारिश के लिए आप भी इसको इस्तेमाल करें। अगर आपको गले की खारिश में खांसी आ रही है तो एक टैबलेट रोज़ाना की बुनियाद पर इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह आपको इसका अच्छा और मौसर किस्म का रिजल्ट मिलेगा। बाकी मैं इसके आपको साइड इफेक्ट बताता चलो। इसके साइड इफेक्ट, इसके इस्तेमाल से अगर आपको जिस्म पर रेडनेस बनना शुरू हो जाए, वॉमिटिंग शुरू हो जाए, या जिस्म पर दर्द शुरू, या सर में दर्द शुरू हो जाए, या इसके अलावा दिल की धड़कन तेज हो जाए, तो फिर इसको हरगिज़ इस्तेमाल ना करें। अपने ज़ाती मौले से ओपिनियन लें, फिर उसके इस्तेमाल करें। वैसे भी कोई मेडिसिन आप यूज़ करें, पहले अपनी ज़ाती मौले से मशवरा करें, फिर इस्तेमाल करें। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।